टोयोटा की हाइलक्स है 2008 मॉडल। गाड़ी में मसला यह है कि इसके ना चेक इंजन लाइट है, कोई भी लाइट नहीं है, बस बैटरी है, डोर की है, ऑयल की और ये हैंड ब्रेक की लाइट है बस। गाड़ी सेल्फ ले रही पर स्टार्ट नहीं हो रही है। ये गाड़ी सेल्फ ले रही है पर स्टार्ट नहीं हो रही है, तो इसके लिए सब फ्यूज़ चेक करेंगे। बाहर का फ्यूज़ चेक करेंगे, EFI का और रिले भी उसकी। ये इधर जो है जितना भी फ्यूज है सब चेक किए, सब सही है हमारा फ्यूज। पर ये जो EFI का है एक ख़राब था फ्यूज। ये EFI का जो फ्यूज है ये ख़राब है हमारा, तो दूसरा भी लगाए वो भी जल जा रहा है। मतलब कैसे वायरिंग शॉर्ट, इसकी वजह से बार बार फ्यूज जल रहा है। ये इधर लगा के चेक करते हैं। ये देख पा रहे हैं, ये वायरिंग शॉर्ट है, इसकी वजह से जल रहा है बार बार। तो इसके लिए चेक करते हैं, देखते हैं कहाँ से वायरिंग शॉर्ट है अपनी गाड़ी की वायरिंग। EFI का जो फ्यूज है हमारा, इसका कैसे पता करें वायर किधर किधर गया है। इसके लिए हम लोग कार्बिन ऐप खोलेंगे। कार्बिन में ऐप खोलने के बाद जो भी गाड़ी है, जो भी मॉडल है वो सिलेक्ट करेंगे। तो हमारी ये गाड़ी टोयोटा है तो टोयोटा सिलेक्ट करेंगे। ये नीचे स्क्रॉल करते जाएंगे, नीचे हमारा टोयोटा रहेगा। ये हमारा टोयोटा है, टोयोटा सिलेक्ट किए। उसके बाद हाइलक्स हमारी गाड़ी है, हाइलक्स नीचे स्क्रॉल करके नीचे आएंगे हाइलक्स पे। फिर ये 8 मॉडल है तो इसमें सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद जो इंजन में जाएंगे, इंजन खोलेंगे, फिर ये जो भी 1 पॉइंट जो भी है उसको सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद सेलेक्ट करने के बाद ये हमारा इस तरह डायग्राम खुल के आएगा। इसको जूम करेंगे, जूम करने के बाद जो ये हमारा EFI रिले है, ऊपर फ्यूज है। ये जो भी ब्लैक वायर है ये हमारी शॉर्ट थी वायरिंग इसकी। तो ये इसको स्क्रॉल करेंगे, ऐसे करते जाएंगे। जो जो बताएगा हमारा ये सेंसर में गया है। पर्जवाल सेंसर है, नीचे कनेक्टर वाला है और मास सेंसर है, और इसमें ऑक्सीजन सेंसर में यह वायर गया है। ये हमारे दोनों ऑक्सीजन सेंसर है। ऐसे हम चेक कर सकते हैं किधर किधर वायर हमारा गया है। चेक करने के बाद ये जो फ्यूज शॉर्ट है, इसमें जो ब्लैक वायर रहेगा, ब्लैक वायर इधर से आएगा। ये एक सेंसर में इधर एक आएगा, ये हमने चेक किया बिल्कुल ओके है। फिर इधर मास सेंसर में आएगा वायर, ये ब्लैक वाला है, ये भी बिल्कुल ओके है। फिर नीचे एक कनेक्टर आता है, उसमें भी चेक किया, वो भी बिल्कुल ओके है। मसला किधर, इसका जो ऑक्सीजन सेंसर है उसकी वायरिंग शॉर्ट है नीचे। अभी चेक कराते हैं इसको भी। ये हमारा मसला जो था इसका इधर था, ये सिलेंसर में वायर टच था जिसकी वजह से गर्म होके पकड़ लिया है इधर। ये वायरिंग शॉर्ट थी पूरी, ये वायरिंग शॉर्ट थी, इसकी वजह से बार बार हमारा फ्यूज ख़राब हो रहा था। ये जो वायर है 2 ब्लैक, हमारे दोनों वायर शॉर्ट था, सिलेंसर में चिपक गया था, इसकी वजह से बार बार हमारा फ्यूज उड़ रहा था। अभी इसको सही करके लगाते हैं, फिर देखते हैं हमारा फ्यूज ख़राब हो रहा है या नहीं। ये जो है फाइनल फिटिंग हो चुकी है, इसको सब तरतीब कर चुके हैं। अब फ्यूज लगा के चेक करते हैं गाड़ी स्टार्ट करके। ये हमारा फ्यूज है, इसको फ्यूज को लगाते हैं। ये फ्यूज लगा दिए, अब गाड़ी स्टार्ट करके चेक करते हैं हमारी गाड़ी ओके हुई या नहीं। ये हमारा इग्निशन ऑन है। अभी ये हमारी चेक लाइट भी आ गई है, पहले नहीं थी जो। ये हमारी गाड़ी भी स्टार्ट हो गई, बिल्कुल ओके है। ये जो हमारा ऑक्सीजन सेंसर है उसका वायर में सिलेंसर में टच था, जिसकी वजह से बार बार फ्यूज ख़राब हो रहा था। इसीलिए हमारी गाड़ी बार बार फ्यूज ख़राब होने की वजह से गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी और चेक लाइट भी नहीं आ रही थी। ये बस यही मसला था। अभी गाड़ी हमारी बिल्कुल ओके है।